हेलो फ्रेंड्स, एआर टॉप इलेक्ट्रॉनिक्स से मैं आकिब रज़ा आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक एक्सटेंशन बोर्ड। ये दो चीज़ों का काम करेगा। ये हमारा एक्सटेंशन बोर्ड का भी काम करेगा और ये हमारा यूएसबी लगे हुए हैं जो हमारे फ़ोन चार्ज करने का काम भी करेंगे। ये किस तरीके से वर्क करेंगे ये देखिए। ये हम प्लग लगाते हैं, इस तरीके से ये हमारे एक्सटेंशन का काम करेंगे हमारे दोनों सॉकेट, और ये हमारे यूएसबी फ़ोन चार्ज करने का काम करेंगे। ये देखिए, ये देखिए दूसरा पोर्ट भी हमारा काम कर रहा है। ये दोनों पोर्ट हमारे काम करेंगे। ये हमारा बोर्ड 2-in-1 बोर्ड है। इसको हम एक्सटेंशन के रूप में भी काम में ले सकते हैं और इसको हम दीवार पर भी लगा सकते हैं। ये किस तरीके से बनाया जाता है आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ, तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। पहले हमें चाहिए एक 8 मॉडलर का पीवीसी बोर्ड। आप चाहें तो 12 मॉडलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ओपन बोर्ड है। इसके अलावा हमें चाहिए 2 सॉकेट, 2 स्विच, 2 ब्लैंक प्लेट और एक चार्जर सर्किट। ब्लैंक प्लेट पे लगाने के लिए हमें फीमेल यूएसबी स्विच चाहिए होंगे इस तरीके के। ये पार्ट हम कट कर लेते हैं। ये कटिंग करके मैंने फीमेल स्विच ब्लैंक प्लेट में लगा दिया है। ये भी लूज़ है। इसको हम टाइट करने के लिए साइड की पत्तियों को आयरन की हेल्प से ब्लैंक प्लेट में फिक्स कर देंगे, जिससे ये बिल्कुल ही टाइट हो जाएगा। इस तरह से आयरन की हेल्प से इन पत्तियों को ब्लैंक प्लेट में फिक्स कर देना है। इसको अब हम क्लीन कर लेंगे। इसी तरह हमें दूसरी ब्लैंक प्लेट को भी ऐसे ही जैक लगा लेना है। यहाँ हम एलईडी के लिए एक छोटा सा होल करेंगे। ये आयरन से आसानी से हो जाएगा। इन दोनों ब्लैंक प्लेट में हम एक एक इंडिकेटर एलईडी लगाएंगे। ये देखिए मैंने एलईडी लगा दी है। इस तरीके से अब हमें चार्जर पर इसके कनेक्शन करने हैं। उसके लिए हमें 2 वायर के छोटे छोटे टुकड़े चाहिए। इसमें हमें नेगेटिव और पॉजिटिव का ध्यान रखना है। ये हमारा लेफ़्ट साइड हमारी पॉजिटिव है और राइट साइड नेगेटिव। इसमें हमें कैपेसिटर पर ध्यान देना है। ये
बाहर वाली साइड इसकी नेगेटिव और अंदर वाली साइड इसकी पॉजिटिव है। इसी तरह हमें इस दूसरी प्लेट पर भी कनेक्शंस करने हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव का हमें ध्यान रखना होगा। हम उसको टेस्ट करके देखते हैं। ये देखिए दोनों एलईडी ग्लो हो रही हैं, हमारे कनेक्शंस बिल्कुल सही हैं। अब इसको हम ये हमारे मेन इनपुट एसी वायर ये हमारे सोल्ड होने को रह गए थे, इसको हम सोल्ड करते हैं। इस तरीके से हमारा ये सर्किट तैयार हो चुका है। अब हम बोर्ड फिट करते हैं। सबसे पहले हम सॉकेट लगाएंगे। हमें लेफ़्ट साइड में एक स्विच लेना है। दूसरे स्विच को बिल्कुल राइट साइड में लगाएंगे। बीच में ये USB जैक वाली ब्लैंक प्लेट फिट कर देंगे। ये देखिए हमारा बोर्ड तैयार है। अब हमें इसकी वायरिंग करनी है। वायरिंग में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा किस तरीके से इसकी वायरिंग करते हैं। आप ध्यान से देखते रहें। चार्जर सर्किट की वाइट वायर और सॉकेट दोनों सॉकेट की राइट साइड को हम आपस में एक वायर से जो कनेक्ट कर देंगे। इन तीनों को एक वायर से हम कनेक्ट कर देंगे जो हमारी न्यूट्रल होगा। दूसरे सॉकेट की भी राइट साइड इसी वायर से हम जोड़ देंगे। ये हमारी न्यूट्रल वायर कंप्लीट हो चुकी है जो हमारी मेन इनपुट है।
अब दूसरी मेन फेस वाली लाइन वाली वायर को हम स्विच के दोनों सिरों पर कनेक्ट करेंगे। ये हमारी मेन लाइन इनपुट की वायर। अब ये रेड चार्जर सर्किट की रेड वायर हम स्विच के दूसरे सिरे पे लगा देंगे यहाँ पर। अब दूसरे स्विच के सिरे से हम दोनों सॉकेट की लेफ़्ट साइड आपस में जोड़ देंगे। ये हमारी सॉकेट दोनों सॉकेट की लेफ़्ट साइड और स्विच आपस में कनेक्ट हो चुके हैं। ये हमारे स्विच दूसरे स्विच पर हमारा चार्जर सर्किट का कनेक्शन भी हो चुका है और हमारी वायरिंग हो चुकी है तैयार। अब बोर्ड की हम फिटिंग करते हैं। फिटिंग करने के बाद टेस्टिंग करेंगे। ये रही हमारे बोर्ड की कैबिनेट। इसमें से वायर निकाल लेते हैं। एक होल करके वायर बाहर निकाल लेंगे। फोम टेप का टुकड़ा लेकर हम इस सर्किट को कैबिनेट में चिपका देंगे। हमें चार्जर सर्किट इस तरीके से लगाना है कि हमारे स्विच से कहीं पर शॉर्ट सर्किट ना हो और चार्जर सर्किट और स्विच हमारे सेफ रहें। ये हो चुका है बोर्ड तैयार। अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। ये देखिए हमारा फ़ोन अच्छी तरीके से चार्ज हो रहा है। दूसरा पोर्ट भी चेक करते हैं। ये देखिए हमारा दूसरा पोर्ट भी काम कर रहा है। सॉकेट तो मैं आपको पहले ही चेक करके दिखा चुका हूँ। इस तरीके से आप भी अपने घर पे आसानी से एक्सटेंशन बोर्ड और यूएसबी सॉकेट वाला सिस्टम बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल AR टॉप इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब करें।